ये कर्व रिवर्स है और ये इनकी डिस्क स्लिप है। जी जनाब, अस्सलाम वालेकुम जी। ये जो आज हमारे पास पेशेंट है, इनका नाम है गुलाम मुर्तज़ा। ये हमारे पास बहावल नगर बिंचिनाबाद से आए हैं। तो इनकी कंप्लाइंस ये है कि इनको सर्जरी सजेस्टेड है। इनकी गर्दन में C5, C6 और C6, C7 में डिस्क स्लिप है। उसकी वजह से इनके हाथों में कभी सुनपन, खिंचाव, इस तरह के सिम्टम्स रहते हैं। तो आज इन्हें हम सबसे पहले असेस करके एडजस्ट करेंगे, उसके बाद फिर हम इनका रिव्यू वगैरह ऐड करेंगे। अच्छा, सबसे पहले ये वाला बाजू रखें। दोनों बाजुओं में ज़्यादा किस साइड पे दिक्कत आती है? ठीक है। बिल्कुल रिलैक्स छोड़े, मुक्का बनाए, इसको नीचे नहीं जाने देना, नीचे नहीं जाने देना, ताकत रखनी है। 1 2 3 ताकत। ठीक है, दूसरा बाजू ताकत रखनी है, नीचे नहीं जाने देना। 1 2 3। ठीक है, बिल्कुल रिलैक्स्ड। मुझे बताएं, मैं इस तरह प्रेशर डाल रहा हूँ, गर्दन में दर्द बढ़ तो नहीं रही? ठीक है, इससे दर्द बढ़ तो नहीं रही? ठीक है। अच्छा, आपने ना उल्टा लेटना है, पेट के बल, चेहरा इसमें होगा, पाँव पीछे होगा। अगर आप इनकी एमआरआई देखें तो ये इनका बेसिकली एक तो कर्व गर्दन का रिवर्स है, और ये आप देखें यहाँ से इनकी डिस्क स्लिप विजिबल हो रही है। डिस्क इनकी स्लिप है, देखें, ये कर्व रिवर्स है और ये इनकी डिस्क स्लिप है। ये रहा, निकला इस तरह, कंधे में निकला, बिल्कुल रिलैक्स। बिल्कुल कंधे नरम। मसला गर्दन में है, लेकिन हमें पूरी स्पाइन को एडजस्ट करना होता है, क्योंकि सारा जिस्म आपस में इंटरकनेक्टेड होता है। सीधा लेके इसको मैं आपकी गर्दन में रैप करके अपनी तरफ पुल करूँ। इसका खिंचाव थोड़ा नीचे आ सकता है। हाथ आपने पेट पे रख लेने, पेट पे, हाथ दोनों पेट पे, दांत आपस में जोड़ लेने, बिल्कुल गर्दन नीचे। जिस तरह नमाज में खड़े खड़े होते हैं क्याम पे, उस तरह हाथ ऐसे पकड़े ना, इसे दर्द तो नहीं आई? कहाँ, गर्दन में कि नीचे? गर्दन है। जब आपने फिजियोथेरेपी करवाई तो उन्होंने आपको कुछ वर्जिशें बताई हो? नहीं सर, वो बस कमरे तक ही। अच्छा, सिर्फ थेरेपी करके छुट्टी? जी। नहीं, इसमें वर्जिश बड़ी ज़रूरी होती है, क्योंकि ये गर्दन के पट्टे कमज़ोर होने की वजह से कर्व आपका रिवर्स होता है। जी। तो जब तक वो मजबूत नहीं होते, मसला ऐसे ही रहना, जितनी मर्जी आप थेरेपी करवाते हैं। इस तरफ करवट लें। पकड़ लें। उस तरफ करवट, थोड़ा सा आगे।
बैठेंगे ज़रा आराम से। ढीला। जी जनाब, जवान हुए हैं कि नहीं हुए? बेटर महसूस हो रहा है। अच्छा, अभी ना आपको सिर्फ एडजस्ट किया, एडजस्टमेंट से जिस्म रिलैक्स होता है, जोड़ थोड़े से ओपन होते हैं, थोड़ी सी बेहतरी महसूस होती है, लेकिन जब तक हम इन मसल्स को मजबूत नहीं करेंगे, ये सब कुछ वक्ती तौर पर है। इसका असर 24 घंटे भी रह सकता है, 72 घंटे भी रह सकता है, क्योंकि एडजस्टमेंट अभी की है, जोड़ अपनी जगह पे वापस सेट है। लेकिन जब तक हम इसकी थेरेपी नहीं ऐड करेंगे, कुछ एक्सरसाइज नहीं ऐड करेंगे, तब तक ये परमानेंट फिक्स नहीं होगी। अब इस तरह है कि आप इधर हमारे पास हैं 3 दिन के लिए, ठीक है। अच्छा, 3 दिन के लिए आप आज आप उस थेरेपी के बाद साथ कुछ एक्सरसाइज ऐड करवाएंगे, वो आपने दवाई समझ के करनी है। और ये जो आज हमने किया है, इसका रिजल्ट हमें पता चलना है कल, कि अकड़ाव कहाँ कहाँ पहले से कम है, कहाँ कहाँ ज़्यादा है। उसके अकॉर्डिंगली फिर हम आपको डाइट, एक्सरसाइज, ये सारी चीज़ें ऐड करवाएंगे। दवाई हमने किसी किस्म की नहीं ऐड करवानी, इसने इसी से बेहतर होना है। और होता ये है कि अक्सर पेशेंट्स स्टार्टिंग में ही फिजियोथेरेपी से बेहतरी की तरफ आ जाते हैं, लेकिन इनको साल इसलिए हुआ है कि फिजियोथेरेपी लगातार करवाते रहे। और आपके घर से कितनी दूर था फिजियोथेरेपी सेंटर? कितने किलोमीटर आपने मुझे बताया था? 60 किलोमीटर दूर था। अब ये पेशेंट रोजाना 60 किलोमीटर जाना, 60 किलोमीटर आना, थेरेपी करवाते रहे हैं, लेकिन उनको फर्क क्यों नहीं पड़ा? क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ पैसिव थेरेपी करवाते रहे। पैसिव थेरेपी में ये है कि पेशेंट का जोर कोई नहीं लगा, सिर्फ और सिर्फ थेरेपिस्ट ने मशीनें वगैरह लगा के थेरेपी कर दी। इसका पेशेंट को फायदा नहीं होता। पेशेंट को फायदा उसी से होना है जब तक इसकी एक्सरसाइज नहीं ऐड करवाई जाती, एक्टिव रिकवरी नहीं की जाती। तो इसके लिए ज़रूरी ये है कि कुछ एक्सरसाइजेज हैं वो पेशेंट करे, उससे फिर उनकी तबीयत में परमानेंट फिक्स आता है। अब ये मिंचिनाबाद से आए हैं, इतने किलो, पाकिस्तान का बिल्कुल एंड है। तो उधर से एक तो साल से तकलीफ लेते रहे हैं, इतनी दूर से आए, उसकी वजह ये है कि थेरेपी से इन्होंने 100% ठीक हो जाना था, लेकिन इन्होंने इसलिए इनको ठीक नहीं हुआ कि इनको सिर्फ और सिर्फ पैसिव थेरेपी पे रखें। इसलिए जो फिजियोथेरेपिस्ट देख रहे हैं उनके लिए बड़ा ज़रूरी है कि पेशेंट को एक्टिव रिकवरी पे रखें, उन्हें एक्सरसाइज ऐड करवाएं ताकि मसल में स्ट्रेंथनिंग आए।